Good morning, students. Today we will read chapter number 8, Animals Around Us in E.V.S. Animals are found all over the world. There are different types of animals such as lion, tiger, elephant, crocodile, giraffe, deer, etc. Some animals are big and strong while some are small. Animals are of different shapes and sizes. They need food, water and shelter for their survival. All animals live at different places. वी ऑल सी डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स अराउंड अस. पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे तरह के एनिमल्स हैं. कुछ एनिमल्स वाइल्ड होते हैं, कुछ एनिमल्स पेट एनिमल्स होते हैं और सब एनिमल्स की अलग अलग शेप्स और अलग अलग साइजेस होते हैं. उन सबको भी हमारी तरफ फूड चाहिए, वाटर चाहिए, शेल्टर चाहिए. ओके और सभी एनिमल्स अलग अलग प्लेसेस पे रहते हैं, सबके अलग अलग होम्स होते हैं. Wild animals. There are many animals that are found in jungles. They are called wild animals. Tigers, zebras, snakes, bears, monkeys, etc. are the wild animals. Most wild animals are dangerous. They find their own foods and take care of their young ones. Wild animals are those who live in jungle. Animals which live in jungle are known as wild animals. Like your tiger, zebra, lion, bears. They all live in jungles. Forest में रहते हैं ये सब, तो ये आपके wild animals हैं. वाइल्ड एनिमल्स डेंजरस होते हैं. वो अपना फूड खुद ढूंढते हैं और अपने बेबीज़ की टेक केयर भी करते हैं. नेक्स्ट इज फार्म एनिमल्स. द एनिमल्स दैट वी यूजुअली कीप एट आवर फार्म्स आर कॉल्ड फार्म एनिमल्स. Farm animals are important sources of food, milk, wool and farm labor. Most farm animals are domestic animals. We keep domestic animals for various purposes. Cows, buffaloes, horses, hens, goats, sheep, etc. are domestic animals. They are also called tame animals. We get milk from cow and goat, eggs from hens and ducks, and meat from hens and goats. Sheep give us wool. Elephants and horses carry loads. Bullocks also helps us to plow the field. फार्म एनिमल्स वो होते हैं जिन्हें हम अपने फार्म्स में रखते हैं. ओके बेसिकली वो डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं और ये हमारे फूड का, मिल्क का, वूल का और हमारे लिए बहुत से वर्क भी करते हैं ये एनिमल्स. ओके लाइक काउ, बफेलो, हॉर्सेस हैं, ये सब हमारे फार्म्स में रहते हैं. बड़े बड़े इनके फार्म्स होते हैं, वहाँ रहते हैं ये. और ये डोमेस्टिक एनिमल्स भी हैं. सो काउ गोट से हमें क्या मिलता है? मिल्क मिलता है. हेन्स और डक्स जो है वो हमें एग भी देती हैं, मीट भी देती हैं. और आपकी जो शीप है उससे हमें वूल मिलती है. एलिफेंट्स और हॉर्सेस वो भी डोमेस्टिक एनिमल्स हैं. सॉरी हॉर्स भी डोमेस्टिक एनिमल है और वो हमारे वो लोड्स को कैरी करते हैं. ओके लोड्स होता है आपका वजन होते हैं. ओके बुलक्स ऑल्सो हेल्प अस टू प्लो द फील्ड. और जो बुलक होती है, बैल जो होती है, बैलगाड़ी सुनिए ना हमने, बैल होती है वो फील्ड में मीन्स खेत में भी, खेती में हेल्प करती है, वो फील्ड को प्लो करती है. Next is pet animals. We keep some animals in our homes. They are called pet animals. Some animals like cats, dogs, parrots, etc. are kept as pet at home. We should take care of our pets and be kind to them. The dog is a pet animal. It is a very useful and an obedient animal. The dog guards our house. Pet animals वो होते हैं जिन्हें हम अपने homes में रखते हैं. Okay, like cat, dog, parrot, etc. इन सब animals को हम अपने home में, अपने घर में रख सकते हैं. So they are known as pet animals. हमें अपने पैट्स की बहुत ज़्यादा केयर करनी चाहिए और उनके साथ हमेशा प्यार से, अच्छे से बिहेव करना चाहिए. ओके डॉग पैट एनिमल है और डॉग बहुत ज़्यादा ओबीडियंट होता है. ओबीडियंट इज़ हमारा कहना मानता है, बहुत ज़्यादा वफादार होता है. और डॉग हमारे हाउस की प्रोटेक्शन भी करता है, रखवाली करता है. नाउ वेयर एनिमल्स लिव. एनिमल्स लिव इन डिफरेंट प्लेसेस. दे लिव ऑन लैंड, इन वाटर एंड ऑन दी tree. Wild animals live in natural homes. Forests are a natural home for the wild animals. एनिमल्स अलग अलग प्लेसेस पे रहते हैं. कुछ एनिमल्स लैंड पे रहते हैं, कुछ वाटर में रहते हैं और कुछ ट्रीज़ के ऊपर रहते हैं. कुछ एनिमल्स के नेचुरल होम्स होते हैं. नेचुरल होम्स मीन्स जो नेचर की तरफ से बनाए हुए हैं, वो गॉड के गिफ्ट किए हुए हैं उन्हें. लाइक वाइल्ड एनिमल्स फॉरेस्ट में रहते हैं. फॉरेस्ट तो नेचुरल चीज़ है, इंसान ने तो बनाई नहीं है. फॉरेस्ट तो गॉड की तरफ से बनाया हुआ है. ओके लाइक लॉयन डेन में रहते हैं. मंकीज ट्री पर रहते हैं. आपका जो आउल है वो ट्री में होल बनाकर रहता है. नेक्स्ट स्नेक भी होल में रहता है. आपका रैबिट बरो में रहता है. हैन आपकी कूप में रहती है. डोमेस्टिक एनिमल्स लिव इन मैन मेड होम्स. पेट्स लाइक डॉग्स आर केप्ट इन अ कैनल. हॉर्सेज आर केप्ट इन स्टेबल. काउज आर केप्ट इन शेड. शीप आर केप्ट इन अ पेन. हेन्स आर केप्ट इन कूप्स. रैबिट्स लिव इन बरोज. स्नेक्स लिव इन होल्स. मंकीज लिव ऑन ट्रीज. जो डोमेस्टिक एनिमल हैं वो मैन मेड होम्स में रहते हैं. मीन्स जो इंसान उनके लिए घर बनाते हैं वो उनमें रहते हैं. तो इसमें आपको अलग अलग एनिमल्स के होम दे रखे हैं. लाइक डॉग का होम होता है कैनल. हॉर्सेस स्टेबल में रहते हैं. काउ शेड में रहती हैं. शीप पेन में रहती हैं. ओके नाउ फूड हैबिट्स ऑफ एनिमल्स.
डिफरेंट एनिमल्स ईट डिफरेंट काइंड ऑफ फूड, अलग अलग एनिमल्स अलग अलग काइंड का फूड खाते हैं. सम एनिमल्स ईट ओनली प्लांट्स, ग्रासेस, लीव्स एक्सेट्रा. कुछ एनिमल्स होते हैं जो सिर्फ ग्रासेस वगैरह खाते हैं, प्लांट्स खाते हैं, और ऐसे एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं? हर्बीवोरस एनिमल्स. ओके, जो एनिमल्स सिर्फ प्लांट्स या प्लांट्स के प्रोडक्ट्स खाते हैं उन्हें हम हर्बीवोरस एनिमल्स बोलते हैं. एग्जाम्पल काउ, हॉर्स, गोट एक्सेट्रा. ओके, सम एनिमल्स ईट ओनली फ्लैश ऑफ अदर एनिमल्स. कुछ एनिमल्स होते हैं जो दूसरे एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं, मीन्स मीट खाते हैं. उन एनिमल्स को हम कार्निवोरस एनिमल्स बोलते हैं. और ऐसे कुछ एनिमल्स होते हैं आपके लायन, टाइगर, स्नेक्स एक्सेट्रा. The animals that eat both animals and plants are called omnivorous animals. Some omnivores hunt and eat their food, like carnivores eating herbivores, and omnivores, bears, humans etc. are the omnivores. कुछ animals ऐसे होते हैं जो animals और plant meat, वो animal का भी meat खाते हैं और plants को भी खाते हैं. ऐसे animals को हम क्या बोलते हैं? Omnivorous animals. Like your bear, humans भी omnivorous होते हैं because humans meat भी खाते हैं और plants भी eat करते हैं. Okay. Animals like hyena and vulture do not hunt but eat the leftover of the flesh eaters. कुछ animals ऐसे होते हैं जो dead animals का meat खाते हैं. Like आपका hyena, vulture, ये सब क्या होती हैं? Eagle, ये dead animals का meat खाती हैं, तो हम इन्हें क्या बोलते हैं? Scavengers. Okay. Now, movement of animals. Animals have different kinds of bodies. They move in different ways. Dogs and tigers walk and run on 4 legs. Rabbits and kangaroos hops. They have stronger hind legs. सब एनिमल्स अलग अलग तरीके से मूव करते हैं बिकॉज उनकी बॉडीज़ डिफरेंट होती हैं. तो जो डॉग और टाइगर होते हैं वो अपने 4 लेग्स पे वॉक करते हैं. रैबिट्स और कंगारूज जो होते हैं वो हॉप करते हैं, मीन्स जंप करते, कूदते हैं. फ्रॉग्स जंप एंड हॉप ऑन इट्स हिंड लिम्स. फ्रॉग भी जंप करता है. स्नेक्स एंड टॉर्टॉइज क्रॉल्स ऑन द ग्राउंड. और जो स्नेक्स और टॉर्टॉइज होते हैं वो क्रॉल करते हैं. क्रॉल इज रेंगते हैं ग्राउंड पे. द मूवमेंट ऑफ स्नेक इज ऑल्सो कॉल्ड स्लिदरिंग. और स्नेक के चलने को हम क्या बोलते हैं? स्लिदरिंग. Parrots, crows and sparrows fly in the sky with the help of wings. और जो birds होती हैं वो sky में fly करती हैं अपने wings की help से. और जो fishes और crabs होते हैं वो water में swim करते हैं with the help of their fins and legs. Understood? So इस lessons, so we should never disturb or tease the animals. हमें कभी भी animals को disturb या उन्हें परेशान नहीं करना चाहिए और animals को kill भी नहीं करना चाहिए. And as you know, हमारे यहाँ पर hunting और killing of animals के लिए भी पनिशमेंट होती है. ओके, और हमें एनिमल्स के बॉडी पार्ट से बनी हुई कोई चीज़ भी नहीं खरीदनी चाहिए.